Assalamualaikum dear students. Assalamualaikum dear students. Kindly inform your class fellows who are not having mids, join the class beta. जिनके mids नहीं है slot में वो class join करें. ठीक है, उन्हें inform कर दें अपने WhatsApp group पे. You people can hear me clearly? Yes, Amna. Let me know if you people can hear me clearly. Yes, ma'am. Okay, then beta, inform your class fellows for the class. Those who are not having mids, those who are not having exam in this slot, they can join the class. Let them know. Okay, ma'am. Let them know beta, all those students who are not having exam in this slot are going to join the class. मैम एक्चुअली ग्रुप में प्राइवेसी लगी हुई है और एडमिन जो है वो रिप्लाई नहीं कर रहे. ओके, आई एम टेक्स्टिंग देम ऑन जीमेल. यू कैन टेक्स्ट द एडमिन बेटा, एडमिन को टेक्स्ट कर दें, वो इन्फॉर्म कर देंगे. मैम मैंने किया उनका, आई गेस नेट नहीं हुआ. Just let them know that all those students who are not having exam right now, they are going to join the class with me. Okay. So, Vita, as we will continue our schedule, in the previous lecture, what we have discussed how we can improve the quality of our procedures, quality of our management and healthcare system. ठीक है बेटा, उसमें हमने different models को discuss किया था. We have discussed the outcome measures, the types of outcome measures. In the same way, beta, in this lecture, that is lecture number 8 of patient safety, what we are going to discuss here is that how we can facilitate the patient and their families. Okay, patient usually came to you in the healthcare system with their families, with the healthcare givers with them. Okay, so how we can facilitate being a healthcare worker, हम बेटा उन patients को, उनकी families को, या patients के साथ जो healthcare giver आए हुए हैं, साथ carers आए हुए हैं जो उनकी care करते हैं, जो उनको look after करते हैं, उनको कैसे facilitate कर सकते हैं. Okay, so in this presentation we are going to discuss this. I'm just waiting so that your class fellows can join the class. Once they will join the class, then we'll start our lecture.
बेटा इन्फॉर्म योर क्लास फेलोज, एक दूसरे को इन्फॉर्म करें दैट ऑल दो स्टूडेंट्स हु आर नॉट हैविंग मिड्स राइट नाउ दे आर गोइंग टू जॉइन द क्लास विद मी. ओके सो बेटा द टॉपिक टुडे इज इंगेजिंग विद पेशेंट्स एंड देयर केयरर्स. ठीक है, व्हाट डज केयरर मीन? बेटा केयरर मीन्स पेशेंट्स को लुक आफ्टर करने के लिए जो उनके साथ केयर गिवर्स होते हैं या केयर टेकर्स होते हैं उनको हम कहते हैं केयरर्स. ठीक है, आइदर वो पेशेंट की फैमिली है, ठीक है, आइदर वो कोई उनकी असिस्टेंट नर्स है, ठीक है, एनी पर्सन who is assisting the patient, who is looking after the patient, who is taking care of the health of the patient is known as carer. ठीक है, caregiver, caretaker is basically the carer. In patients के बारे में आप पहले से जानते हैं, the person who came to the health care system with a diagnosed disease. ठीक है बेटा, तो हमने इस प्रेजेंटेशन में ये देखना है कि पेशेंट सेफ्टी के अकॉर्डिंगली, पेशेंट सेफ्टी के प्रिंसिपल्स को फॉलो करते हुए हम पेशेंट्स को, उनकी फैमिलीज़ को, उनके केयर गिवर्स को या केयर टेकर्स को कैसे फैसिलिटेट कर सकते हैं, उनके साथ हमारा इंटरेक्शन कैसा होना चाहिए. ओके सो बेटा द लर्निंग ऑब्जेक्टिव हियर इज कि हमने ये we are going to understand those ways, those principles in which patients and caregivers can be involved as partners. ठीक है, उन्हें ऐसे feel हो कि वो health care system में as a partner हमारे साथ काम कर रही है. They are equally important, they are equally significant as the healthcare worker. ठीक है, जैसे हम being a healthcare worker इस healthcare setup में काम कर रहे हैं, वैसे ही patients और उनकी families और उनके caretakers equally important हैं. ठीक है, इन बट वी आर बेसिकली आर ऑब्जेक्टिव हेयर इज बेटा वी आर गोइंग टू प्रिवेंट द हार्म एंड एडवर्स इवेंट्स दैट कैन अफेक्ट द पेशेंट एंड द फैमिलीज. हमने उन एडवर्स इवेंट्स को प्रिवेंट करना है, उनके इंसिडेंट्स को कंट्रोल करना है जो अफेक्ट कर सकते हैं पेशेंट को और उनकी फैमिलीज को. सो बेटा कौन से ऐसे प्रोसीजर्स हैं, कौन सी ऐसी टेक्निक्स हैं जिनको फॉलो करके हम इंसिडेंस ऑफ एडवर्स इवेंट्स को कम कर सकते हैं, पेशेंट्स को और उनकी फैमिलीज को और उनके केयर टेकर्स को फैसिलिटेट कर सकते हैं. ओके सो बेटा फर्स्ट वन एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट इज आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू इन मेनी लेक्चर्स दैट कम्युनिकेशन इज़ वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट फैक्टर बेटा इन हेल्थ केयर सिस्टम. सो द फर्स्ट एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट फैक्टर इज बेसिक कम्युनिकेशन टेक्निक्स. हम कम्युनिकेशन गैप या कम्युनिकेशन बैरियर को रिड्यूस करें, हम कैसे कम्युनिकेशन को बेहतर बना सकते हैं पेशेंट्स के साथ और उनकी फैमिलीज के साथ. हमारा वे ऑफ कम्युनिकेशन मोस्ट फिजिबल होना चाहिए फॉर द पेशेंट एंड द फैमिलीज. ओके हमारा मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन बच्चे वो होना चाहिए जो पेशेंट्स के लिए फिजिबल हो, उनकी फैमिलीज के लिए फिजिबल हो और अंडरस्टैंडेबल हो. ओके यू पीपल कैन हियर मी क्लियरली? यू आर गेटिंग मी? स्टूडेंट्स यू कैन हियर मी क्लियरली? यस मैम. यू आर गेटिंग मी? यस मैम. फर्स्ट फैक्टर हेयर इज कम्युनिकेशन टेक्निक्स. हम कम्युनिकेशन टेक्निक्स को बेहतर बनाएं, वंस कम्युनिकेशन टेक्निक्स हमारी बेहतर होंगी, वे ऑफ कम्युनिकेशन हमारा फिजिबल होगा पेशेंट्स और उनकी फैमिलीज के लिए, तो ऑब्वियसली उन्हें हर बात समझने में आसानी होगी और इस तरह उनके जो आउटकम्स हैं और रिजल्ट हैं वो बेहतर होंगे. ठीक है, हम कितनी अच्छे प्रोसीजर्स यूज करें, कितनी अच्छी मैनेजमेंट पेशेंट को प्रोवाइड करें, जब तक हम उनसे कम्युनिकेट नहीं करते बेटा हम पेशेंट्स के स्ट्रेस लेवल को इम्प्रूव नहीं कर सकते. आप पेशेंट से कम्युनिकेट ही करते हैं या आप पेशेंट को एक्सप्लेन ही करते हैं अपनी बात या पेशेंट को इतना मौका देते हैं कि वो अपनी बात एक्सप्लेन कर सके आपके साथ, तो आप 70% ऑफ द पेशेंट का जो स्ट्रेस लेवल है या उसकी जो डिजीज़ है वो आप उसी वक्त ख़त्म कर देते हैं जब द टाइम व्हेन यू कम्युनिकेट विद द पेशेंट. ओके तो बेटा फर्स्ट फैक्टर हेयर इज कम्युनिकेशन टेक्निक. सेकेंड स्टेप बेटा इज इन्फॉर्म्ड कॉन्सेंट प्रोसीजर्स. बेटा आपको मैंने फर्स्ट लेक्चर्स में भी ये बात बताई थी कि जब भी आप पेशेंट को अप्रोच करते हैं तो सबसे पहले आप अपना इंट्रोडक्शन देती हैं, फिर आप कॉन्सेंट लेती हैं. कॉन्सेंट होते बेटा कि पेशेंट से उसकी मर्जी पूछना. ठीक है, पेशेंट को आप बताएं कि मैं आपके साथ ये मैनेजमेंट या ये प्रोसीजर आपके लिए जो है वो मैंने डिसाइड किया है, क्या आपके लिए ये फिजिबल है, इसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, क्या आपकी इजाज़त है मैं ये कंटिन्यू करूँ. तो बेटा ये कॉन्सेंट कि पेशेंट से इजाज़त लेना,
ठीक है, दिस इज कॉन्सेंट. तो आपको इन्फॉर्म कॉन्सेंट प्रोसीजर्स, तो आप पेशेंट को एक्सप्लेन करें दैट विच प्रोसीजर यू आर गोइंग टू अडॉप्ट फॉर द पेशेंट, ठीक है, विच मैनेजमेंट यू प्रेफर फॉर द पेशेंट, एंड लेट द पेशेंट डिसाइड, लेट द पेशेंट एक्सप्लेन यू कि वो इस मैनेजमेंट के साथ, इस प्रोसीजर के साथ कंफर्टेबल है कि नहीं है. लेट द पेशेंट गिव यू परमिशन फॉर द प्रोसीजर यू आर गोइंग टू कंटिन्यू, ठीक है, जो कंटिन्यू करना है आपने प्रोसीजर, उसके लिए पहले आपने पेशेंट से उसका कॉन्सेंट, उसकी मर्जी लेनी है. ओके, एंड द थर्ड स्टेप हियर इज बेटा द बेसिक्स ऑफ ओपन डिस्क्लोजर. ओपन डिस्क्लोजर मीन्स के ओपन मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन, आप फ्रीली कम्युनिकेट कर रही हैं पेशेंट के साथ, आप फ्रीली इंटरेक्ट कर रही हैं पेशेंट के साथ, पेशेंट को आप ओपनली हर बात बता रहे हैं, पेशेंट आपको ओपनली हर बात बता रहे हैं, ठीक है, आपकी डिस्कशन एक ओपन कम्युनिकेशन, ओपन डिस्कशन है, ठीक है. सो इन बाई फॉलोइंग दीज थ्री स्टेप्स बेटा, या ये तीन फैक्टर्स को आप अडॉप्ट करके अपना और पेशेंट का इंटरेक्शन बेहतर बना सकते हैं, आप उनके पेशेंट्स को, उनकी फैमिलीज को बेहतर तरीके से फैसिलिटेट कर सकते हैं. ओके, यू पीपल गेटिंग मी? यू पीपल गेटिंग मी? यस और नो? यस मैम. ओके, सो दीज आर द टेक्निक्स, दीज आर द प्रोसीजर्स बेटा, जिनको फॉलो करके आप पेशेंट के साथ और उनकी फैमिलीज के साथ अपने इंटरेक्शन को बेहतर बना सकते हैं, पेशेंट्स को फैसिलिटेट कर सकते हैं, ठीक है, बाई इम्प्रूविंग द मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन, बाई टेकिंग कॉन्सेंट फ्रॉम द पेशेंट. क्या आप पेशेंट से कॉन्सेंट लें कि आइदर जो प्रोसीजर या जो टेक्निक या जो मैनेजमेंट प्रोसीजर आप यूज़ करना चाह रहे हैं पेशेंट के लिए, वो पेशेंट को के लिए फिजिबल है, पेशेंट उसके लिए एग्री करता है या नहीं करता, देन बेटा आप पेशेंट के साथ कम्युनिकेशन कैसे बेहतर बना सकते हैं, सिर्फ आप उसके साथ ओपन कन्वर्सेशन करेंगे, ठीक है, आप उनकी, उनको एक्सप्लेन करें सारे प्रोसीजर्स के बारे में और लेट देम एक्सप्लेन टू यू, वो भी अपने, अपनी जो मर्जी है, अपने ऑब्जेक्टिव्स हैं, अपने गोल्स हैं, वो आपको एक्सप्लेन करें, ठीक है. इन दिस वे बेटा वी कैन इम्प्रूव आवर रिलेशनशिप विद पेशेंट. सो बेटा परफॉर्मेंस रिक्वायरमेंट हेयर इज आपने प्रैक्टिकली क्या करना है अपनी फील्ड में. ओके, ऑल दो यू आर नॉट हेयर वर्किंग एज अ हेल्थ केयर प्रोफेशनल, लेकिन आप एक मेडिकल स्टूडेंट के तौर पे जब अपने रोटेशंस पे जाएंगे, जब हॉस्पिटल्स में जाएंगे, तो आप कौन से ऐसे स्टेप्स फॉलो करेंगे जिससे आप फैसिलिटेट कर सकते हैं पेशेंट को, उनकी फैमिलीज को, उनके केयर गिवर्स को, उनके केयर टेकर्स को. ओके, सो बेटा फर्स्ट स्टेप हेयर इज एक्टिवली इंकरेज पेशेंट्स टू शेयर इन्फॉर्मेशन. बेटा आप पेशेंट को मौका दें कि वो खुद आपको एक्टिवली बताए, ठीक है, ये आप जो पेशेंट आपके पास आता है कुछ साइंस और सिम्टम्स आप खुद ऑब्जर्व कर लेते हैं ना, लेकिन आप अपना डिसीजन, अपना डायग्नोसिस उन साइन और सिम्टम्स की बेस पे नहीं बना सकते. लेट द पेशेंट स्पीक, ठीक है, लेट द पेशेंट एक्टिवली कम्युनिकेट विद यू एंड शेयर द इंफॉर्मेशन दैट पेशेंट वॉन्ट्स टू शेयर विद यू, ठीक है, आप उनको मौका दें कि वो एक्टिवली शेयर करें वो इन्फॉर्मेशन जो वो शेयर करना चाहते हैं आपके पास. अगर आप उसको बिल्कुल इग्नोर कर देंगे इस स्टेप को, तो पेशेंट से आप, पेशेंट एक्टिवली आपको नहीं बताएगा कि उसकी प्रॉब्लम्स क्या हैं, ठीक है, साइन और सिम्टम्स उसको, उसकी क्या कंप्लेंट्स हैं, ठीक है, और आपका जो डायग्नोसिस है वो फाइनली वो अफेक्ट होगा, ठीक है. आप एक बेहतर डायग्नोसिस तब तक नहीं बना सकते जब तक पेशेंट एक्टिवली आपको खुद जो है वो एक्सप्लेन नहीं करता अपनी सारी सिचुएशन, तब तक आप अपने ऑब्जर्वेशन की बेस पे एक अच्छा और एक प्रॉपर डायग्नोसिस नहीं बना सकते. ऑब्वियसली डायग्नोसिस अच्छा नहीं बना तो आपकी मैनेजमेंट भी प्रॉपर और इफेक्टिव नहीं होगी, ठीक है. सो बेटा द फर्स्ट स्टेप हियर इज एक्टिवली इंकरेज पेशेंट, और उनके फैमिलीज को, पेशेंट्स को इंकरेज करें कि वो एक्टिवली आपके साथ अपनी सिचुएशन शेयर करें, ठीक है, उनका फीडबैक लें. ओके, सो नेक्स्ट स्टेप हियर इज बेटा शो एम्पैथी, ऑनेस्टी एंड रिस्पेक्ट फॉर पेशेंट्स एंड केयरर्स. दिस इज़ वन ऑफ द मेन प्रॉब्लम बेटा इन आर हेल्थ केयर सेटअप. हमारे हेल्थ केयर सेटअप में ये जो हमारा बिहेवियर है और एटीट्यूड है पेशेंट्स के साथ, ये एक बहुत बड़ा मसला है, ठीक है. हम पेशेंट का 70% 80% कॉन्फिडेंस लेवल अपने एटीट्यूड से ही लो कर देते हैं, ठीक है. हम पेशेंट्स को, उनकी फैमिलीज को मौका ही नहीं देते कि वो बात करें, अपनी कंप्लेंट्स को जो है फर्दर प्रोसीड करें, ठीक है. सो बेटा व्हाट वी कैन डू, वी कैन शो एम्पैथी, ऑनेस्टी एंड रिस्पेक्ट. वंस वी विल शो रिस्पेक्ट टू देम, तो वो आपके साथ फ्रेंकली अपनी प्रॉब्लम्स, अपनी कंप्लेंट्स डिस्कस कर सकेंगे, ठीक है. सो द थर्ड स्टेप हियर इज बेटा कम्युनिकेट्स अफेक्टिवली. अब आपने कम्युनिकेट करने पेशेंट के साथ अफेक्टिवली, व्हाट डज इट मींस कि बेटा पेशेंट के लिए कौन सी कम्युनिकेशन अफेक्टिव होगी. ऑब्वियसली पेशेंट के लिए वो कम्युनिकेशन अफेक्टिव है जो उसके लिए फिजिबल है, जो उसको समझ आ रही है, जो उसके लिए अंडरस्टैंडेबल है,
ठीक है, अगर आप इस मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन ही ऐसा अडॉप्ट करती हैं जो पेशेंट के लिए फिजिबल नहीं है, पेशेंट को समझ ही नहीं आ रही, आप अपनी मेडिकल टर्म्स में उसको एक्सप्लेन कर रही हैं, तो बेटा दिस इज़ नॉट द वे। आप पेशेंट को तो फैसिलिटेट नहीं कर रहे, ठीक है, इससे पेशेंट आपकी नॉलेज से, आपकी स्किल से पेशेंट को तो कोई फ़ायदा नहीं हो रहा, जब तक उनको समझ नहीं आ रही कि आप उनके साथ क्या कर रहे हैं। सो बेटा कम्युनिकेट इफेक्टिवली, एंड द बेस्ट मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन इज जो पेशेंट के लिए फिजिबल हो, जो पेशेंट के लिए और उसकी फैमिली के लिए अंडरस्टैंडेबल हो। ओके, नेक्स्ट स्टेप इज बेटा ऑब्टेनिंग इन्फॉर्म्ड कॉन्सेंट। आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू कि आपने एक दफ़ा पेशेंट को एक्सप्लेन कर दिया सारा प्रोसीजर, आपने प्रोसीजर एक्सप्लेन कर दिया या मैनेजमेंट उसको बता दी, तो आपने स्टार्ट नहीं कर देनी उसके वो प्रोसीजर या मैनेजमेंट अनटिल और अनलेस बेटा जब तक आप पेशेंट से उसका कॉन्सेंट, उसकी मर्जी, उसकी सेटिस्फेक्शन वो नहीं पूछते। इफ़ पेशेंट गिव्स यू कॉन्सेंट दैट येस दिस प्रोसीजर इज सूटेबल फॉर मी, गो ऑन कैरी ऑन, तो बेटा आप वो प्रोसीजर या वो मैनेजमेंट स्टार्ट करेंगे। ठीक है, सो आप उसका कॉन्सेंट लेंगे, इन्फॉर्म कॉन्सेंट। ठीक है, यहाँ पे प्रॉपरली कॉन्सेंट पेशेंट से लिखवाया जाता है, पेशेंट या उनकी फैमिलीज या उनके केयर टेकर्स के सिग्नेचर्स लिए जाते हैं और फिर प्रोसीजर स्टार्ट किया जाता है। ओके, सो द नेक्स्ट स्टेप इज बेटा शो रिस्पेक्ट फॉर ईच पेशेंट्स डिफरेंसेस। ऑब्वियसली बेटा हम जिस हेल्थ केयर सिस्टम में काम करते हैं वहाँ हर तरह का पेशेंट आता है आपके पास, किसी एक सोशो इकोनॉमिक बैकग्राउंड से पेशेंट नहीं आते। ठीक है, कुछ बहुत ज़्यादा हाई सोशो इकोनॉमिक स्टेटस से आ रहे हैं, मिडिल क्लास आ रही है आपके पास, और कुछ ऐसे पेशेंट्स भी आ रहे हैं जो लो सोशो इकोनॉमिक स्टेटस के साथ आ रहे हैं। तो बेटा आपने पेशेंट्स के डिफरेंसेस को रिस्पेक्ट देनी है, ठीक है, उनके डिफरेंसेस के साथ खुद को एडजस्ट करना है। आइदर बेटा वो रिलीजियस डिफरेंसेस हैं, सोशो इकोनॉमिक हैं, कल्चरल डिफरेंसेस हैं, कल्चरल उनके अपने बिलीव्स हैं, उनके अपने नॉर्म्स हैं, तो आपने उनको रिस्पेक्टफुली एड्रेस करना है और उनको आपका कंसर्न होना चाहिए, आपने रिस्पेक्ट शो करनी है विद पेशेंट्स डिफरेंसेस, आइदर रिलीजियस, आइदर कल्चरल और सोशो इकोनॉमिक। ओके, सो नेक्स्ट स्टेप हियर इज बेटा डिस्क्राइब एंड अंडरस्टैंड द बेसिक स्टेप्स इन एन ओपन डिस्क्लोजर प्रोसेस। सो आप पेशेंट के साथ जब एक ओपन कन्वर्सेशन करें, ओपन कम्युनिकेशन होगी, ओपन इंटरेक्शन होगा, तो आप उसमें उसको एक्सप्लेन करेंगे सारा प्रोसीजर, सारे स्टेप्स के बारे में बताएंगे और फिर उसका कॉन्सेंट लेंगे। ओके, एंड लेट द पेशेंट थिंक हिमसेल्फ। ठीक है, आप पेशेंट को जो प्रोसीजर दे रहे हैं हो सकता है पेशेंट के लिए वो फिजिबल ना हो, या पेशेंट लेट द पेशेंट थिंक एंड एक्टिवली पार्टिसिपेट इन दैट ओपन कन्वर्सेशन। ठीक है, जो एक डॉक्टर की और पेशेंट की ओपन कन्वर्सेशन है उसमें पेशेंट एक्टिवली थिंक, सोचे भी और पार्टिसिपेट भी करे। ठीक है बेटा, डेमोन्स्ट्रेट एबिलिटी टू रिकग्नाइज द पेस ऑफ पेशेंट इन केयर इंगेजमेंट इन गुड क्लिनिकल मैनेजमेंट। ठीक है बेटा, जब आप उन्हें रिस्पेक्ट देंगे तो ऑब्वियसली उन्हें अपनी प्लेस, अपना रोल पता चलेगा कि मेरा इस क्लिनिकल मैनेजमेंट में मेरा क्या रोल है। ठीक है, वंस दे विल नो कि उनका क्या रोल है, देन दे विल थिंक अबाउट the procedure, they will give you suggestions, they will participate in the conversation you are having with the patient. So beta, at the end, iske results kya honge, iske results bahut acche honge because patient bhi participate kar raha hai aur doctor bhi participate kar raha hai, patient ki families bhi satisfy hai. Once you will satisfy the patient and their families, to beta jo outcomes honge, jo results honge wo behtar honge aur jo adverse events honge unka incidence kam hoga. Theek hai beta, is it clear to you? Yes, ma'am. Everything clear? Yes, ma'am. So, beta, the important point that I have told you that you are going to take an informed consent. आपने पेशेंट को एक्सप्लेन कर दिया सारा प्रोसीजर, उसके बाद पेशेंट को इन्फॉर्म करने के बाद आप उनसे भी कॉन्सेंट लेंगे कि आइदर पेशेंट सेटिस्फाई है इस प्रोसीजर के साथ, जो मैनेजमेंट आप पेशेंट को प्रोवाइड करना चाह रहे हैं आइदर पेशेंट उसके साथ सेटिस्फाई है, पेशेंट के लिए वो सूटेबल है, तो बेटा कौन से ऐसे वेज हैं जिनके थ्रू आप उससे पेशेंट से कॉन्सेंट ले सकते हैं। बेटा हमारे मेडिकल सेटअप में बीइंग अ मेडिकल स्टूडेंट आप क्या प्रोसीजर अडॉप्ट कर सकते हैं, जब आप एक रोटेशंस पे जाएँ या किसी पेशेंट के साथ आपका इंटरेक्शन हो या पेशेंट की फैमिलीज के साथ आपका इंटरेक्शन हो, तो बेटा हम पेशेंट को सबसे पहले इंट्रोड्यूस करते हैं। ठीक है, बीइंग अ मेडिकल स्टूडेंट आप क्या करेंगे, पेशेंट को इंट्रोड्यूस करेंगे, देन बेटा आप उसको उनसे उनकी हिस्ट्री लेंगे। ठीक है, बिकॉज पेशेंट आपके लिए तो न्यू है ना, आप अपनी रोटेशन में गए हैं, आप किसी वार्ड में गए हैं, आपने किसी पेशेंट की फ़ाइल पकड़ ली है। ठीक है, फ़ाइल पे ऑल तो आपको लिखा होगा कि ये जो है वो एंजाइना का पेशेंट है, ठीक है, ये मायोकार्डियल इन्फेक्शन का पेशेंट है। ठीक है,
तो लेकिन आपकी फाइल देखने के बाद फ़ौरन से उसका जो है वो मैनेजमेंट या उसे क्वेश्चनिंग नहीं शुरू कर देनी. लेट पेशेंट कम्युनिकेट विद यू, लेट पेशेंट डिस्क्राइब यू. आप उससे पूछें कि आप किस मसले के साथ आए थे, ठीक है, आपके साइन और सिम्टम्स क्या थे, आपकी कंप्लेंट क्या थी जब आप यहाँ पे हॉस्पिटल में या मेडिकल सेटअप में फर्स्ट टाइम आए थे, ठीक है बेटा. सो जब आप उनसे हिस्ट्री लेंगे, हिस्ट्री लेने के बाद आप उनको बताएंगे कि ये मैनेजमेंट है आपकी, ये प्रोसीजर्स आपके जो डिसाइड किए गए हैं, जो डायग्नोस किए गए हैं. फिर आप उनसे कॉन्सेंट लेंगे, उनसे परमिशन लेंगे कि इज दैट यू थिंक इज दैट सूटेबल फॉर यू, इसमें आपको कोई तकलीफ कोई नुकसान नहीं पहुँचेगा. आप उसके शॉर्टकमिंग्स भी बताएंगे उस प्रोसीजर की, उस प्रोसीजर की एडवांटेजेस भी पेशेंट के साथ शेयर करेंगे, ठीक है, उसके गुड पॉइंट्स भी शेयर करेंगे, बैड पॉइंट्स भी शेयर करेंगे. ऑब्वियसली जो साइड इफेक्ट्स या कॉम्प्लिकेशंस आ सकती हैं पेशेंट को बेटा, आप वो भी शेयर करेंगे. जब आप सब कुछ एक्सप्लेन कर देंगे तो फिर आप पेशेंट से एट द एंड बिफोर स्टार्टिंग योर प्रोसीजर आप पेशेंट से कॉन्सेंट लेंगे दैट व्हाट आई हैव एक्सप्लेन्ड यू इज दैट सूटेबल फॉर यू, आर यू सेटिस्फाइड विद द प्रोसीजर, कैन आई कंटिन्यू द प्रोसीजर और मैनेजमेंट दैट आई हैव एक्सप्लेन्ड यू. Okay, once patient will say you yes, then you can start the procedure. This is beta what we call taking consent from the patient. Clear? Yes, ma'am. Okay, so beta, जब आप consent लेना जा रहे होते हैं patient से तो आप कौन से points उनको बताते हैं? आप उनको diagnosis बताते हैं, ठीक है, कि ये diagnosis हमने आपका बनाया है आपके sign और symptoms देख के, ठीक है. फिर बेटा आप उनको बताते हैं कि डिग्री ऑफ अनसर्टेनिटी इन द डायग्नोसिस, कि जो डायग्नोसिस आपने बनाया है पेशेंट का उसमें कितनी आपको कितनी श्योरिटी है कि आपने सही डायग्नोसिस बनाया है, ठीक है बेटा. क्योंकि पेशेंट जब आपके पास आता है तो आप फौरन से एक फाइनल डायग्नोसिस नहीं बना देते, ठीक है, आप पहले उसके साइन और सिम्टम्स पेशेंट के पूछते हैं, उसके बाद एक सस्पेक्टेड डायग्नोसिस बनाते हैं कि हो सकता है इस पेशेंट को MI हुआ है, मायोकार्डियल इन्फार्क्शन हुआ है, लेकिन अभी आपने कंफर्म नहीं किया उसका डायग्नोसिस. वो आप लैब्स और टेस्ट रिपोर्ट्स के बाद कंफर्म करते हैं दैट दिस इज़ योर कंफर्म डायग्नोसिस. तो बेटा पहले हम सस्पेक्टेड डायग्नोसिस बना देते हैं. तो जब आप पेशेंट से कॉन्सेंट ले रही हैं तो आपने हमको ये भी एक्सप्लेन करना है कि आइदर आपने पेशेंट का जो डायग्नोसिस बनाया है वो सस्पेक्टेड डायग्नोसिस बनाया है, ठीक है, या आपने कंफर्म डायग्नोसिस बना दिए. तो डिग्री ऑफ अनसर्टेनिटी, डिग्री ऑफ श्योरिटी, ठीक है, आपके डायग्नोसिस पे आपको कितना कॉन्फिडेंस है ये भी आपने उसको एक्सप्लेन करना है पेशेंट को, ठीक है. थर्ड बेटा, उसको जो ट्रीटमेंट आपने बताया है उसके रिस्क बताएं, उसकी कॉम्प्लिकेशंस बताएं, उसके साइड इफ़ेक्ट्स बताएं कि ये ट्रीटमेंट आपको दी जा रही है इसके ये डिसएडवांटेजेस भी हो सकते हैं, इसके ये कॉम्प्लिकेशंस भी इस प्रोसीजर से या इस ट्रीटमेंट से अराइज कर सकती हैं, ठीक है. तो ये आप पेशेंट को इन्फॉर्म करेंगे. जहाँ बेटा आप उसकी डिसएडवांटेजेस बता रहे हैं वहीं आप उस ट्रीटमेंट के बेनिफिट्स भी बताएंगे, उसके एडवांटेजेस भी बनाएंगे कि ये ट्रीटमेंट मैंने क्यों डिसाइड की, इसके ये फ़ायदे थे और इस ट्रीटमेंट से ये नुकसान नहीं होता, इसलिए मैंने ये ट्रीटमेंट जो है वो चूज़ की. ओके बेटा, सो आप किसी भी मैनेजमेंट, किसी भी प्रोसीजर या किसी भी ट्रीटमेंट के बेनिफिट्स भी एक्सप्लेन करेंगे और शॉर्टकमिंग्स भी बताएंगे. आप पेशेंट को, बेटा पेशेंट आपके पास आते हैं, पेशेंट को रिकवर करने की जल्दी होती है, ठीक है. हॉस्पिटल सेटअप में रहना पेशेंट के लिए सबसे मुश्किल काम है. पेशेंट को ये होता है कि कब मैं बिल्कुल रिकवर हो जाऊँगा, कब मैं वापस घर चला जाऊँगा, ठीक है. सो मेन पेशेंट का, कोई भी पेशेंट जब हॉस्पिटल सेटअप में आता है तो उसका यही ऑब्जेक्टिव, यही मोटिव होता है कि मेरा रिकवरी टाइम कितना लगेगा और मैं यहाँ से कब फारिग होऊंगा, कब डिस्चार्ज होऊंगा. तो आप पेशेंट को ये भी एक्सप्लेन करें कि ये जो आपका ट्रीटमेंट है या ये जो प्रोसीजर है इसमें आपको इतना टाइम लगेगा रिकवरी के लिए. ओके, द थिंग, द पर्पस, द ऑब्जेक्टिव हियर इज बेटा यू आर गोइंग टू एक्सप्लेन ईच एंड एवरीथिंग रिगार्डिंग द ट्रीटमेंट टू द पेशेंट. ओके, सो नेम, फिजिशियन, क्वालिफिकेशन, नॉट ओनली द ट्रीटमेंट बेटा, जो हेल्थ केयर वर्कर उसको फैसिलिटेट कर रहे हैं. मैंने आपसे पहले ही कहा था कि जब आप किसी भी पेशेंट के पास जाएं, फर्स्ट एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट इज इंट्रोड्यूस योर सेल्फ. पहले आप इंट्रोड्यूस तो करें अपने आप को कि आप कौन हैं. अगर आइदर आप मेडिकल स्टूडेंट हैं तो आप किस ईयर के मेडिकल स्टूडेंट हैं, ठीक है. अगर आप एक प्रोफेशनल हैं तो आपका एक्सपीरियंस कितना है, आपकी क्वालिफिकेशन कितनी है, आप किसी ऑथेंटिक इंस्टीट्यूशन से भी रजिस्टर्ड हैं कि नहीं है, ठीक है. तो अपनी नेम, पोजीशन, क्वालिफिकेशंस और एक्सपीरियंस एक हेल्थ केयर वर्कर के, वो आपको पेशेंट को उसकी डिटेल बतानी चाहिए. क्यों बतानी चाहिए बेटा? पेशेंट को कॉन्फिडेंस हो, पेशेंट सेटिस्फाई हो,
और फिर पेशेंट आपके साथ कम्युनिकेट करेगा. पहले आप उसको ये कॉन्फिडेंस देंगे दैट यू बिलोंग टू एन ऑथेंटिक इंस्टीट्यूशन, यू आर हैविंग क्वालिफिकेशन दैट इज अप्रूव्ड, ठीक है, एंड यू आर हैविंग एक्सपीरियंस ऑफ बीइंग ए हेल्थ केयर वर्कर. तो बेटा ये सारी चीज़ें आप इंट्रोडक्शन में पेशेंट को बताते हैं कि मैं, इफ़ यू आर मेडिकल स्टूडेंट तो आप बताएंगे कि मेरा नेम ये है, मैं मेडिकल स्टूडेंट हूँ इस इंस्टीट्यूशन से, मेरा ये ईयर है, ठीक है. तो जब आप ये सारी चीज़ें इंट्रोड्यूस कर रहे हैं पेशेंट को तो आप यही चीज़ें इन्फॉर्म कर रहे हैं पेशेंट को, ठीक है. देन बेटा जब आप पेशेंट को सब कुछ एक्सप्लेन कर लें तो ऑब्वियसली बेटा मैंने आपको बताया था कि दो कॉस्ट होती है हेल्थ केयर सेटअप की, ठीक है, एक होती है ह्यूमन कॉस्ट और एक होती है इकोनॉमिकल कॉस्ट, ठीक है. बेटा यू आर क्लियर रिगार्डिंग द ह्यूमन कॉस्ट, के ह्यूमन कॉस्ट की इंपॉर्टेंस का आपको पता है, ठीक है. लेकिन बेटा जहाँ जहाँ ह्यूमन कॉस्ट की इंपॉर्टेंस है वहीं एक मिडिल क्लास या लो क्लास, लो सोशो इकोनॉमिक पेशेंट के लिए इकोनॉमिकल कॉस्ट की भी वैल्यू और इम्पॉर्टेंस है. ऑब्वियसली उनको ये फिक्र होती है कि यहाँ पे हमारे इस प्रोसीजर में या इस ट्रीटमेंट में क्या कॉस्ट होगी, ठीक है. अगर हमें ये सर्विसेज प्रोवाइड की जा रही हैं तो इसकी कॉस्ट क्या है, इसमें अवेलेबिलिटी ऑफ जो सर्विसेज रिक्वायर्ड हैं उनके लिए हमें कितनी इकोनॉमिकल कॉस्ट पे करनी पड़ेगी. तो बेटा आप पेशेंट को ये भी एक्सप्लेन करते हैं टाइमली बिफोर स्टार्टिंग द प्रोसीजर. सो दिस इज ऑल मैम, डिस्टॉर्शन हो रही है. क्लियर नाउ? यू राइट नाउ माय वॉइस इज क्लियर टू यू? यस मैम. यस मैम. सर बेटा दीज आर द पॉइंट्स जो आपने एक्सप्लेन करनी है पेशेंट को और फिर पेशेंट से उसका कॉन्सेंट लेना है कि यस और नो. Shall we start the procedure or no? Okay, clear? Yes, ma'am. Okay, beta, what I have already explained you is sabko follow karne ke liye ek framework, ek model hai. ठीक है. और नॉर्थ वेस्टर्न यूनिवर्सिटी से रिकग्नाइज किया गया है ये मॉडल, ये फ्रेमवर्क, और इसको नाम देते हैं सेगवे फ्रेमवर्क. What we call is सेगवे फ्रेमवर्क, ठीक है. सो बेटा एस स्टैंड फॉर सेट द स्टेज, ठीक है. पेशेंट आपके पास आया है हेल्थ केयर सेटअप में, आपने पेशेंट को फैसिलिटेट करना है, कैसे पेशेंट को अप्रोच करना है, कैसे पेशेंट को रिस्पॉन्ड करना है, ये पॉइंट बेटा आता है, ये इस पॉइंट के अंदर आता है. यू आर सेटिंग द स्टेज, सेटिंग द प्लेटफॉर्म फॉर द पेशेंट, ठीक है. देन बेटा एलिसिट इंफॉर्मेशन. व्हेन यू आर इंट्रोड्यूसिंग योर सेल्फ टू द पेशेंट, यू आर ट्राइंग टू एलिसिट इंफॉर्मेशन टू द पेशेंट, यू आर trying to explain your background or your introduction to the patient. ठीक है. देन बेटा गिव इंफॉर्मेशन, पेशेंट को एक्सप्लेन करें, पेशेंट को इंफॉर्मेशन दें दैट विच मैनेजमेंट और विच ट्रीटमेंट यू आर गोइंग टू अडॉप्ट फॉर द पेशेंट. देन अंडरस्टैंड द पेशेंट परस्पेक्टिव. फिर आगे से पेशेंट जो आपको फीडबैक दे रहा है या जो पेशेंट के अपने गोल्स और ऑब्जेक्टिव्स हैं उनको समझने की कोशिश करें. और पेशेंट को ये फील हो बेटा, मेक देम फील दैट यू आर अंडरस्टैंडिंग द पेशेंट्स परस्पेक्टिव, कि पेशेंट जो बात कर रहे हैं आप उसको गौर से सुन रहे हैं, ठीक है. एंड लास्ट वन इज एंड द इनकाउंटर. हाउ यू कैन एंड द इनकाउंटर, आप अपनी डिस्कशन कैसे बंद करेंगे, बाय टेकिंग द कॉन्सेंट, ठीक है. फाइनली आप डिसाइड करेंगे इफ पेशेंट विल से यू येस, देन यू कैन एंड द इनकाउंटर. सो बेटा ये एक हमने छोटा सा प्लेटफॉर्म की तरह हमने कंसिडर किया अपनी डिस्कशन को पेशेंट के साथ, उनकी फैमिलीज के साथ, और इस फ्रेमवर्क को हम नाम देते हैं सेगवे फ्रेमवर्क, ठीक है. ओके बेटा, दिस इज एन एग्जाम्पल ऑफ सेगवे फ्रेमवर्क, ठीक है. बेटा जब पेशेंट आपके पास आता है तो सेगवे फ्रेमवर्क एक क्वेश्चन ईयर की तरह है, ठीक है. जब आप रिसर्च करते हैं, आप पेशेंट के साथ पेशेंट को एवेल्यूएट करते हैं, तो उस एवेल्यूएशन के लिए बेटा आप एक ऑथेंटिक क्वेश्चन ईयर्स यूज करते हैं, ठीक है. क्वेश्चन ईयर्स में उसी डिस्कशन से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन होते हैं, पेशेंट उसको येस और नो में आंसर करता है. तो सेगवे फ्रेमवर्क का भी एक क्वेश्चन ईयर है बेटा, उसको कैसे ऑर्गेनाइज किया गया है आई विल एक्सप्लेन ईच एंड एवरी पॉइंट ऑफ सेगवे फ्रेमवर्क टू यू. दिस इज एन एग्जाम्पल, ओके. दिस इज अ फॉर्म जो हम पेशेंट से फिल करवाते हैं. So the first point is S stands for set the stage. How you can set the stage or platform for the patient? Greet patient appropriately. Patient aapke paas aaya beta, usko greetings. Greetings is important. ठीक है, आप अस्सलाम वालेकुम के, गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून, जो भी कह रहे हैं आप पेशेंट को ग्रीट करें जब पेशेंट आपके पास आते हैं. Establish reason for visit. ठीक है, पेशेंट जब आपके पास आया उससे रीजन पूछें दैट वाई ही और शी केम टू यू. What is the presenting complaint right now? Okay. Next point is beta. Outline agenda for visit. ठीक है, जब पेशेंट आपके पास विजिट के लिए आया है तो उससे उसका ऑब्जेक्टिव पूछें.
ठीक है, उसने अपनी कंप्लेंट्स तो बता दी, रीजन तो बता दी सेकंड पॉइंट में। अब थर्ड पॉइंट में उसे ये पूछे कि आपके क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं, आपके क्या गोल्स हैं, आपका क्या एजेंडा है, व्हाट यू एक्सपेक्ट फ्रॉम मी, ठीक है, आप क्या एक्सपेक्ट करती हैं मुझसे बीइंग अ हेल्थ केयर वर्कर। नेक्स्ट पॉइंट बेटा, मेक अ पर्सनल कनेक्शन ड्यूरिंग योर विजिट। ठीक है, पेशेंट आपके पास आया है, आप उसके साथ कम्युनिकेट करें, लेकिन उसके साथ एक पर्सनल कनेक्शन बिल्ड करें, ठीक है, जिससे वो कंफर्टेबल हो के आपके साथ कम्युनिकेट कर सके। एंड लास्ट पॉइंट हियर इज मेंटेन पेशेंट प्राइवेसी। पेशेंट की प्राइवेसी को मेंटेन रखा जाए। जब एक पेशेंट आपके पास विजिट लिए आया है, कोशिश करें उस दौरान कोई और पेशेंट को आप नहीं इन्वॉल्व करें, वो साथ नहीं बैठा हो, कोई आपका अटेंडेंट साथ नहीं बैठा हो, पेशेंट को एक क्लोज और प्राइवेट इन्वायरमेंट दिया जाए जहाँ वो ओपनली अपनी बीमारी, अपनी जो प्रॉब्लम्स हैं वो आपके साथ कम्युनिकेट कर सके। ठीक है, कोई ऐसी इंटरप्शन ना हो जिससे उसकी पेशेंट की प्राइवेसी इफेक्ट, ठीक है, और वो कंफ्यूज हो और आपसे डिटेल में बात ना कर सके। इज इट क्लियर? यस मैम। सो दिस इज हाउ यू आर गोइंग टू सेट द स्टेज फॉर पेशेंट। नेक्स्ट पॉइंट क्या था बेटा? इलिसिट इंफॉर्मेशन। अब कौन सी इंफॉर्मेशन आपने इलिसिट करनी है पेशेंट को? पेशेंट का जो प्रॉब्लम है बेटा, हेल्थ प्रॉब्लम है, उसके बारे में पेशेंट का जो व्यू है वो उससे लें। ठीक है, जो पेशेंट के आइडियाज है या पेशेंट के कंसर्न है, लेट द पेशेंट एक्सप्लेन टू यू। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है बेटा, एक्सप्लोर फिजिकल फिजियोलॉजिकल फैक्टर्स। फिर पेशेंट से पूछें कि आपके क्या आपकी कंप्लेंट्स हैं, आपके साइन और सिम्टम्स क्या हैं। पेशेंट को खुद एक्टिवली जो वो पार्टिसिपेट कर लेते हैं, खुद एक्टिवली पेशेंट ने आपको बताया कि मुझे ये साइन और सिम्टम्स फील हो रहे हैं। ठीक है, जहाँ आपने फिजिकल और साइकोलॉजिकल साइन और सिम्टम्स उससे पूछे हैं, अब बेटा आप उसे साइको सोशल और इमोशनल फैक्टर्स भी पूछेंगे। साइको सोशल और इमोशनल फैक्टर्स आप कैसे पूछ सकते हैं? कि वो कहाँ काम कर रहा है, उसका लाइफस्टाइल क्या है, उसकी फैमिली इंटरेक्शन, फैमिली मेंबर्स कितने हैं, फैमिली के साथ उसका रिलेशन कैसा है, उसका स्ट्रेस लेवल किस लेवल तक है। ठीक है बेटा, ये सारे पॉइंट्स, ये सारी बातें बातों से आप ये एनालाइज करेंगे कि आइदर जो पेशेंट आपके पास आया है उसका कोई साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम तो नहीं है, कोई इमोशनल फैक्टर तो कुछ ऐसा नहीं है जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम पेशेंट फेस कर रहे हैं। ठीक है बेटा, तो सिर्फ ना सिर्फ आपने फिजिकल साइन और सिम्टम्स पूछने उससे बीमारी के, आपने ये भी देखना है कि कोई सोशल बैकग्राउंड तो नहीं है ऐसा, कोई फैमिली हिस्ट्री तो नहीं है ऐसी, इमोशनल फैक्टर तो नहीं है, कोई लाइफस्टाइल डिस्टरबेंस तो नहीं है ऐसी। ओके, इन दिस ऑल केम्स कम्स अंडर द टर्म हिस्ट्री टेकिंग। ठीक है, जब पेशेंट से हिस्ट्री ले रहे हैं, बिकॉज यू आर गिविंग पेशेंट द चांस टू इलिसिट इन्फॉर्मेशन, तो ही पेशेंट आपको बताएगा। अगर आप पेशेंट से पूछ ही नहीं रहे, पेशेंट को टाइम ही नहीं दे रहे बात करने का अपनी, तो आप ये इग्नोर कर रहे हैं पॉइंट्स, तो आपका बेटा डायग्नोसिस भी अच्छा नहीं होगा और आप पेशेंट को इफेक्टिवली ट्रीट भी नहीं कर सकते। ओके बेटा, सो नेक्स्ट पॉइंट इज बेटा, नेक्स्ट पॉइंट इज डिस्कस एंटीसिडेंट ट्रीटमेंट्स, फॉर एग्जाम्पल सेल्फ केयर, लास्ट विजिट, अदर केयर। बेटा उससे ये पूछें कि कोई और ट्रीटमेंट या कोई और प्रोसीजर्स जो है वो पहले से तो नहीं ले रहा पेशेंट, ठीक है, पहले से उसकी जो है वो हिस्ट्री में कोई और ट्रीटमेंट तो नहीं चल रही। ठीक है, इसी तरह आप उसे डिस्कस करें हाउ हेल्थ प्रॉब्लम अफेक्ट्स पेशेंट्स लाइफ, उसकी क्वालिटी ऑफ लाइफ के बारे में पूछें। ठीक है, उसकी ये जो हेल्थ प्रॉब्लम जिस बीमारी के साथ वो आया है उसकी लाइफ पे कितना अफेक्ट कर रही है, उसकी पेशेंट की क्वालिटी ऑफ लाइफ उससे कितनी अफेक्टेड है, ये पूछें। आइदर बहुत सीवियरली अफेक्टेड हो गई है उसकी क्वालिटी ऑफ लाइफ उस डिजीज की वजह से, आइदर मिनिमल अफेक्टेड है। ठीक है, नेक्स्ट बेटा डिस्कस लाइफस्टाइल इश्यूज। अब उससे लाइफस्टाइल के बारे में पूछें, आइदर उसका एक्टिव लाइफस्टाइल है या सेडेंटरी लाइफस्टाइल है। ठीक है, उसकी हैबिट्स क्या हैं। ओके, सो इसमें बेसिकली आप डिस्कस करते हैं कि उसके लाइफस्टाइल से रिलेटेड कुछ रिस्क तो नहीं है। अगर पेशेंट फॉर एग्जाम्पल कार्डिक हिस्ट्री के साथ आया, हार्ट पेशेंट है, तो बेटा आप उससे ये पूछ लें कि स्मोकिंग तो नहीं करता। ठीक है, इसी तरह आप उससे पूछती हैं कि कैफीन इनटेक कितना है उसका। ठीक है, स्मोकिंग, कैफीन हिस्ट्री, सेडेंटरी लाइफस्टाइल तो नहीं है, हाई कोलेस्ट्रॉल डाइट तो नहीं है, तो ये सारी चीज़ें बेटा आ जाती हैं लाइफस्टाइल इश्यूज में या प्रिवेंशन स्ट्रेटजीज में। फिर आप उसको बताते हैं कि ये एक रिस्क फैक्टर है आपकी डिजीज़ का, तो आपने इनको प्रिवेंट करना है। आप इन चीज़ों को छोड़ेंगे, स्मोकिंग प्रिवेंट करेंगे, कैफीन प्रिवेंट करेंगे, सेडेंटरी लाइफस्टाइल प्रिवेंट करेंगे, तो ऑटोमेटिकली आपकी जो डिजीज़ है और आपके जो साइन और सिम्टम्स हैं वो कम होते जाएंगे।
नेक्स्ट 12th पॉइंट इज बेटा अवॉइड डायरेक्टिव और लीडिंग क्वेश्चंस. बेटा कभी भी पेशेंट के साथ लीडिंग क्वेश्चंस नहीं करें. व्हाट डज लीडिंग क्वेश्चंस मींस? लीडिंग क्वेश्चंस मींस बेटा कि आप पेशेंट से क्वेश्चन कर रही हैं और आप जो आंसर चाह रही हैं बस आप येस और नो में पेशेंट को कहें कि आंसर दे, या आप जो चाहते हैं आप अपनी मर्जी का आंसर पेशेंट से लेना चाहें, तो इसको हम कहते हैं डायरेक्टिव या लीडिंग क्वेश्चंस कि आप लीड कर रहे हैं क्वेश्चन को, आप उसको मौका नहीं दे रहे कि वो अपना जवाब आपको दे. ठीक है, जो आप चाह रहे हैं आंसर आप वही निकलवाना चाह रहे हैं पेशेंट से, तो ये लीडिंग क्वेश्चन है. ठीक है, इज इट क्लियर? तो आपने ऐसी कम्युनिकेशन नहीं करनी पेशेंट के साथ जिसमें आप डायरेक्टिव या लीडिंग क्वेश्चन करें पेशेंट से. बेटा इज माय वॉइस क्लियर टू यू? इज एवरीथिंग क्लियर टू यू? आप लोगों को समझ आ रही है? यस मैम आ रही है. यस मैम. यू पीपल गेटिंग मी? यस मैम. बेटा यू आर हैविंग मिड्स एंड मिड्स के दौरान जो है वो स्टडी करना या दूसरे लेक्चर्स लेना इट्स क्वाइट डिफिकल्ट, बट आई विल ट्राई कि मैं इतना नहीं पढ़ाऊँ आपको कि आप लोग सैचुरेट हो या एग्जॉस्ट हो. ठीक है, वी विल जस्ट कम्प्लीट दिस सेगवे फ्रेमवर्क. ओके ओके मैम. ओके सो 12th पॉइंट वाज कि आपने डायरेक्टिव और लीडिंग क्वेश्चंस को अवॉइड करने. देन बेटा आपने पेशेंट को अपॉर्चुनिटी देनी है, पेशेंट को टाइम देना है सो दैट ही और शी कैन एक्सप्लेन यू. ठीक है, ही और शी कैन गिव यू आंसर रिगार्डिंग द क्वेश्चन. आपने उसको इंटरप्ट नहीं करना. ठीक है, पेशेंट बात कर रहा है तो उसे प्रॉपर टाइम दें कि वो अपनी बात कंप्लीट कर सके. ठीक है, आप उसे इंटरप्ट नहीं करें. ठीक है, 14th पॉइंट इज बेटा लिसन, पेशेंट को सुने, उसको अनडिवाइडेड अटेंशन दें, उसको पेशेंट को फील हो दैट यू आर लिसनिंग टू हिम, यू आर कंसर्नड रिगार्डिंग द पेशेंट. आपका कंसर्न पेशेंट को नजर आना चाहिए. वंस यू विल लिसन अटेंटिवली टू द पेशेंट बेटा तो उन्हें लगेगा कि आप उसको अटेंशन दे रहे हैं. ठीक है, फेस अगर पेशेंट आपसे बात कर रहे हैं तो अब इसका क्या तरीका है बेटा, अगर पेशेंट आपसे बात कर रहे हैं कोशिश करें कि दैट यू आर लुकिंग टू द पेशेंट, आप पेशेंट को देख रहे हैं, आप पेशेंट को सुन रहे हैं, पेशेंट को फील हो दैट यू आर लिसनिंग टू द पेशेंट. वर्बल एक्नॉलेजमेंट करें, उसको यस यस कहें. ठीक है, आप उसको रिस्पॉन्स दें, जी आप ठीक कह रहे हैं. अगर आप इतना वर्बली आप इतना उसको एक्नॉलेज कर देंगे तो क्या होगा कि वो आपसे खुल के बात करेगा, फर्दर वो आपको अपनी डिटेल्स एक्सप्लेन करेगा पेशेंट. ठीक है, उसको नेगेटिव फीडबैक नहीं दें. ठीक है, जब पेशेंट अपनी प्रॉब्लम अपनी जो साइन और सिम्टम्स या अपनी डिजीज के बारे में आपको ओपनली बता रहा है तो उसको नेगेटिव फीडबैक नहीं दें, उसको वर्बली एक्नॉलेज करें दैट यस यू आर सेइंग राइट, यू आर राइट हियर. ठीक है, उसको जब आप ऐसे रिस्पॉन्स देंगे, पेशेंट को फेस करेंगे, पेशेंट के साथ बात करेंगे, पेशेंट को देख के पेशेंट को से बात करेंगे तो पेशेंट को लगेगा दैट यू आर लिसनिंग टू द पेशेंट, आप पेशेंट को सुन रही हैं, पेशेंट को अटेंशन दे रही हैं और पेशेंट की बात को समझ रही. ठीक है बेटा, सो द लास्ट पॉइंट हियर इज चेक और क्लेरिफाई इंफॉर्मेशन. ठीक है, जैसे उसने कोई बात आपको बताई है कि मुझे ये फील होता है या मुझे इस तरह महसूस होता है इस बीमारी की वजह से, तो बेटा आपने क्लेरिफाई करना चाह रहे हैं, आप उसको मेक श्योर करना चाह रहे हैं कि क्या पेशेंट कैसे फील होता है, तो उससे पूछें क्या क्या आप मुझे दोबारा एक्सप्लेन कर सकती हैं, रिकैप. ठीक है, टेल हिम हिम और हर, उसको मौका दें कि वो दोबारा एक्सप्लेन करे आपको. ठीक है, या अगर आपको क्लियर, उसने कहा है कि मुझे यहाँ बहुत दर्द है, इसकी वजह से मुझे शोल्डर में भी दर्द आ रही है, या मेरे टांगों की तरफ या मेरे हाथों की तरफ जा रही है या मेरे ऊपर जॉस की तरफ जा रही है कार्डिक पेन, तो आप उसको बेटा आपको क्लियरली आपको आपने ये क्लेरिफाई नहीं किया इन्फॉर्मेशन को, तो आप उससे पूछें हाउ मच पेन, कहाँ तक पेन रेडिएट हो रही है आपको, आइदर आपको बाजुओं तक भी पेन जा रही है, जॉस तक भी जा रही है. ठीक है, आपकी जो पेन है वो बैक पे या शोल्डर पे भी जा रही है, तो उससे पूछें. ठीक है, डिटेल्स इन्फॉर्मेशन की उसे क्लेरिफाई करें, एक तो क्लियरली आप मेक श्योर करें कि दिस इज प्रेजेंट और नो, तो आप उसको रिकैप का कह सकते हैं कि प्लीज़ कैन यू एक्सप्लेन मी अगेन, आप मुझे दोबारा अपनी तफसीलात बता सकते हैं, और दूसरा उससे पूछें कि हाउ मच पेन, अगर उसने क्लियर ऑब्वियसली पेशेंट बेटा आपको ऐसे ही बताएंगे कि मुझे दर्द होता है, अब कितना दर्द होता है, कहाँ तक दर्द आते हैं, कितनी देर तक दर्द रहते हैं, ये डिटेल्स आपने खुद निकलवानी होती हैं पेशेंट से. ओके यस मैम. So this is how beta these points come under the term elicit information. ठीक है, हमने दो terms discuss करनी segue framework की. First one was set the stage, second one elicit information. Third one is beta give information. आपने कौन सी information देनी है patient को.
ठीक है. सो एक्सप्लेन रेशनली, आपने जो पेशेंट का डायग्नोस्टिक प्रोसीजर डिसाइड किया है या जो लैब टेस्ट उसको लिख के दे दिए कि ये टेस्ट करवाओ, सिर्फ उसको पकड़ा नहीं देने के पेशेंट को कि जाओ ये टेस्ट करवाओ, आपने उसको एक्सप्लेन करने के आप ये टेस्ट क्यों करवा रहे हैं. पेशेंट अगर कार्डिक डिजीज के साथ या हार्ट अटैक के साथ आपके पास आया है और आप उसको कोलेस्ट्रोल, लिपिड्स और ये सारी चीज़ों के टेस्ट जो हैं वो लिख के दे रही हैं बेटा, तो उसको ऑब्जेक्टिव पे बताएंगे क्यों आप लिख के दे रही हैं ये टेस्ट. पेशेंट जो है वो अक्सर क्या होता है हमारे मेडिकल सेटअप्स में, हेल्थ केयर सेटअप में, पेशेंट वो लिस्ट देख के ही परेशान हो जाती हैं, इतने सारे टेस्ट लिख दिए हैं, ठीक है, तो क्यों आपने वो टेस्ट लिखे हैं पेशेंट को एक्सप्लेन करें कि आप उसको लिपिड, कोलेस्ट्रोल और ये क्यों लैब टेस्ट रिकमेंड कर रहे हैं, ठीक है, आप क्यों उसको एक्सरेज, अल्ट्रासाउंड इन चीज़ों की तरफ भेज रहे हैं, ठीक है, आप क्यों उनके जो है वो सीरम टेस्टिंग करवा रहे हैं, ठीक है, आप साइटोलॉजिकल टेस्टिंग क्यों करवा रहे हैं पेशेंट की, तो पेशेंट को एक्सप्लेन करें. वंस आप उसकी इन प्रोसीजर्स की, इन टेस्ट की इंपॉर्टेंस पेशेंट को बताएंगे तो पेशेंट भी सेटिस्फाई होगा और वो उसको रीज़न भी बताओगी कि क्यों आपने उसको इतने सारे टेस्ट लिख के दिए, ठीक है. इसी तरह बेटा टीच पेशेंट अबाउट हिज और हर ओन बॉडी और सिचुएशन. पेशेंट को उसकी हेल्थ के बारे में, उसकी बॉडी के बारे में, उसकी सिचुएशन के बारे में एक्सप्लेन करें, ठीक है, कि आपको मैंने ये टेस्ट लिख के दिए, ठीक है, क्योंकि आपकी ये कंडीशन थी, क्योंकि आपकी ये सिचुएशन थी, क्योंकि आपका ये डायग्नोसिस था, ठीक है, क्योंकि आपकी बॉडी में ये चेंजेस आ रहे थे इसलिए मैंने ये आपको टेस्ट लिख के दिए, ठीक है. सो वी आर गोइंग टू टीच पेशेंट अबाउट हिज और हर बॉडी एज वेल एज सिचुएशन, उसको उसकी बॉडी में जो चेंजेस आ रहे हैं उसमें मांगी वजह से, जो उसकी सिचुएशन है, जो साइन और सिम्टम्स हैं, उस सब के बारे में एक्सप्लेन करें पेशेंट, ठीक है. एट द एंड बेटा आपने सब कुछ पेशेंट को एक्सप्लेन कर दिया है तो आपने पेशेंट को टाइम और इनकरेजमेंट देनी है कि पेशेंट आपसे कुछ नहीं करे. पेशेंट उस सारी एक्सप्लेनेशन के बारे में, पेशेंट के जहन में जो क्वेश्चन हैं पेशेंट वो पूछे, ठीक है. एट द एंड बेटा अडेप्ट टू पेशेंट्स लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग. सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट बेटा कि आपने पेशेंट को, पेशेंट की कम्युनिकेट कर रहे हैं पेशेंट के साथ, तो पेशेंट को लीड नहीं करना, ठीक है, पेशेंट को इंटरप्ट नहीं करना, पेशेंट के लेवल पे आके पेशेंट से बात करनी है. वंस आप पेशेंट के और उसकी फैमिली के लेवल पे आके बेटा उससे बात करेंगे ना, तो उनका 70% ऑफ द डिजीज, 70% ऑफ द स्ट्रेस वहीं पर ख़त्म हो जाएगा. इज इट क्लियर? यस मैम. मैम लेकिन आजकल तो इस तरह बिल्कुल भी नहीं होता जिस तरह आपने ही बताया, बस जाओ डॉक्टर के पास, वो पूछता है, लिखता है और भेज देता है. ऑब्वियसली बेटा यू आर राइट, एग्जैक्टली राइट. तो बेटा ये सब्जेक्ट पढ़ने का क्या मकसद है? इस सब्जेक्ट पढ़ने का यही मकसद है कि हम सब अपने अपने लेवल पे इन चीज़ों को इम्प्लीमेंट करना शुरू करें. बेटा आपने देखें आज से कोई 10-20 साल पहले चली जाएँ, पीछे चली जाएँ, तो पेशेंट्स के साथ जो डॉक्टर्स का एटीट्यूड था वो इससे भी बहुत बुरा था. या कुछ अर्सा पहले की आप बात करें, 5-6 साल पहले की, तो आप, हम गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन से हैं तो हमने गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन में देखा है कि पहले पेशेंट्स के साथ जो डॉक्टर्स का एक बिहेवियर था वो इससे भी मिजरेबल था बेटा. लेकिन अब आप देखें, अब कुछ बेहतर होता जा रहा है, जो यंग डॉक्टर्स आ रहे हैं, जो मेडिकल स्टूडेंट्स हैं, आप उनको देखें कि वो बहुत हम्बली जो है, हम्बल और रिस्पेक्ट के साथ जो है पेशेंट से और उनकी फैमिली से बात करते हैं. सो बेटा द पर्पस ऑफ डिस्कसिंग ऑल दीज थिंग्स, द पर्पस ऑफ टीचिंग योर पेशेंट सेफ्टी इज कि आप अपने लेवल पर आके बींग अ मेडिकल स्टूडेंट आप कहाँ तक इस बात को इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, आप कहाँ तक इसको फॉलो, इन बातों को फॉलो करते हैं, ये अब आप पे डिपेंड करते हैं, ठीक है ना. यस मैम. अपनी फैमिली मेम्बर्स को लेके जाएं हेल्थ केयर सेटअप में और अगर वहाँ पे आपके साथ बहुत मिजरेबल सिचुएशन हो और मिजरेबल बिहेवियर हो तो बेटा आपको किस हद तक फील होता है. इन द सेम वे बेटा जब आप काम कर रहे हैं हेल्थ केयर सेटअप में तो जो फैमिलीज आपके पास आ रही हैं ऑब्वियसली वो भी उनके लिए वैसे ही इंपॉर्टेंट है जैसे हमारे लिए हमारी फैमिली इंपॉर्टेंट है. सो द वे यू ट्रीट देम इज ऑल अबाउट कि आपने क्या सीखा है अपने स्टडीज के दौरान, ठीक है. So this is all you are going to implement in your life being a medical student. आप किस लेवल पर इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, फिर बेटा जब 2-3 सालों में आप प्रोफेशनली काम करेंगे तो आप इन चीज़ों को कितना याद रखते हैं और इम्प्लीमेंट करते हैं, दिस इज ऑल अबाउट, ठीक है. यस मैम. मैम पेशेंट सेफ्टी की जो रिकॉर्डिंग है वो मॉडल पे अपलोड है बेटा? वो LMS पे है, पेशेंट सेफ्टी की सारी रिकॉर्डिंग्स जो है. ओके मैम, थैंक यू. एनी अदर क्वेश्चन बेटा? Is everything clear to you? Yes, ma'am. बेटा एक ही स्टूडेंट जो है वो क्लास ले रही है, बाकी स्टूडेंट्स अटेंटिव नहीं है,
Yes, ma'am. Ma'am, everything is okay. Ma'am. I'm sun rahe. Okay. So, beta, what is cultural competence? यहाँ पे हमने एक और चीज डिस्कस की थी कि हमने ना डिफरेंट डिफरेंट कल्चरल डिफरेंसेस के साथ आपके पास आती हैं, ठीक है? किसी का कुछ कल्चरल बिलीफ है, किसी का कुछ कल्चरल बिलीफ है, ठीक है? सो बेटा, आपने हर तरह के विषय के कल्चरल डिफरेंसेस को रिस्पेक्ट देनी है, आपने उनकी कल्चरल वैल्यूज को समझना है, अंडरस्टैंड करना है, और उन कल्चरल बिलीफ्स को उनके नोटिस रख के और फिर आपने उनको जो है वो ट्रीट करना है, ठीक है? अगर कुछ पेशेंट्स आपके पास आते हैं और आप पेशेंट को एग्जामिन कर रही हैं, तो पेशेंट को एक्सपोज करना चाह रहे हैं, तो पेशेंट बेटा लेट हिम और हर डिसाइड कि वो आइदर आपको परमिशन दे रहे हैं, वो कंफर्टेबल है इस सब के साथ. तो बेटा यहाँ पे आ जाते हैं कल्चरल डिफरेंसेस. तो आपने उनको रिस्पेक्ट देनी होती है, उनको फॉलो करना होता है. ओके, पेशेंट रोल इन मिनिमाइजिंग एडवर्स इवेंट. बेटा पेशेंट कैसे अपने एडवर्स इवेंट्स को कंट्रोल कर सकता है, ये डिपेंड करता है कि पेशेंट जो है वो आपसे क्वेश्चनिंग करें, ठीक है? हमारे यहाँ पे बेटा पेशेंट्स 85% पेशेंट्स ऐसी हैं जो कंफर्टेबल होती हैं अबाउट आस्किंग अबाउट अ मेडिकेशन पर्पस, कि आपने मुझे मेडिसिन दी है, क्यों दी है, इसका क्या पर्पस है. 85% ऐसी हैं जो पूछ लेती हैं, ठीक है? नियरली हाफ मीन्स 46% बेटा ऐसे हैं जो पूछते ही नहीं है, ठीक है? जो हेल्थ केयर वर्कर अगर उन्हें मेडिसिन दे रहे हैं, उन्हें ट्रीट कर रहे हैं, तो वो उनसे नहीं पूछेंगे कि आपने आइदर आपने अपने हैंड्स वॉश किए हैं कि नहीं किए, ठीक है? आप मुझे ये मेडिसिन दे रहे हैं, इसका क्या पर्पस है? तो हमारे यहाँ पे 46% पेशेंट्स ऐसे हैं जो बिल्कुल इग्नोर कर देते हैं, वो कंसर्न ही नहीं रखते, ठीक है? लेकिन 85% पेशेंट्स ऐसे हैं जो पूछते हैं, ठीक है? सो बेटा पेशेंट कैसे एडवर्स इवेंट्स को कम कर सकते हैं, कि खुद इन्वॉल्व हों अपने हेल्थ केयर में, ठीक है? वो हेल्थ केयर वर्कर से खुद जो है वो कम्युनिकेट करें, उनसे पूछें, अपना फीडबैक दें. सो दिस इज हाउ पेशेंट कैन प्ले अ रोल इन मिनिमाइजिंग द एडवर्स इवेंट. ओपन डिस्क्लोजर, आई हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन यू बेटा कि ओपन कम्युनिकेशन, उन पेशेंट्स को भी मौका दें कि वो अपनी अपने पॉइंट्स को एक्सप्लेन करें, और आप भी पेशेंट को शॉर्टकमिंग्स भी बताएं, एडवांटेजेस भी बताएं, डिसएडवांटेजेस भी बताएं उनकी ट्रीटमेंट की. की प्रिंसिपल्स ऑफ ओपन डिस्क्लोजर इज बेटा ओपननेस ऑफ कम्युनिकेशन. आप ओपनली कम्युनिकेट कर रहे हैं पेशेंट के साथ, ठीक है? एक्नॉलेजमेंट ऑफ द इंसिडेंट. पेशेंट अगर आपको कोई इवेंट या इंसिडेंट बता रहे हैं, उसको एक्नॉलेज करें, ठीक है? पेशेंट को रिस्पॉन्ड करें, पेशेंट को फील हो के दैट यू आर लिसनिंग टू द पेशेंट, ठीक है? अगर आपसे कोई गलती हो गई है तो रिग्रेट करें, अपोलोजाइज करें पेशेंट के साथ. पेशेंट की फैमिली के साथ कोई आपका बिहेवियर अच्छा नहीं रहा, या आपने कोई उससे बात कर दी है कि आपको लगता है कि दिस इज नॉट एथिकली करेक्ट, तो आप उनसे अपोलोजाइज करें, ठीक है? शो द एक्सप्रेशन ऑफ रिग्रेट कि आपको दुख हुआ, ठीक है? रिकग्निशन ऑफ रीजनेबल एक्सपेक्टेशंस, जो पेशेंट की एक्सपेक्टेशंस हैं उनको रिकग्नाइज करें, उन पर पूरा उतरने की कोशिश करें, उन एक्सपेक्टेशंस को अपने गोल्स में शामिल करें, ठीक है? सपोर्ट फॉर स्टाफ कॉन्फिडेंशियलिटी, ठीक है? स्टाफ को सपोर्ट करें, जो स्टाफ आपके साथ काम कर रहे हैं उस वक्त. और बेटा कॉन्फिडेंशियलिटी, पेशेंट की इंफॉर्मेशन को सीक्रेट रखें, प्राइवेट रखें, पेशेंट की प्राइवेसी को मेन कंसर्न बनाए अपना. बेटा दिस इज हाउ योर द आर्टिकल इन विच यू विल सी दैट दे हैव एक्सप्लेन ओपन डिस्क्लोजर इन अ वेरी गुड वे, ठीक है? उन्होंने बताया कि कैसे एक डॉक्टर जो है वो पेशेंट अपने पेशेंट के साथ या फैमिली के साथ, पेशेंट की फैमिली के साथ कैसे फ्रैंक डिस्कशन कर रहे हैं, ठीक है? सो दिस इज व्हाट वी कॉल ओपन डिस्क्लोजर. सो बेटा एज वी हैव डन द सेगवे फ्रेमवर्क, ठीक है, जिसमें आपने एक्सप्लेन की थी मैंने आपको सारे पॉइंट्स कि कैसे आप पेशेंट की फैमिली को या पेशेंट को फैसिलिटेट कर सकते हैं, इन द सेम वे बेटा एक फ्रेमवर्क है हार्वर्ड फ्रेमवर्क, ठीक है? हार्वर्ड फ्रेमवर्क में क्या कहते हैं कि कौन से पॉइंट्स को आप फॉलो करते हैं, प्रिपेयरिंग, यू हैव टू प्रिपेयर योर सेल्फ, फिर आप कन्वर्सेशन या कम्युनिकेशन पेशेंट के साथ इनिशिएट करें, ठीक है? पेशेंट को फैक्ट्स बताएं, ठीक है? प्रोसीजर की शॉर्टकमिंग्स बताएं, हकीकत बताएं, कहाँ एडवांटेजेस है, कहाँ डिसएडवांटेजेस है, क्या फैक्ट्स हैं आपकी सिचुएशन के, ये बताएं. एक्टिवली लिसन, पेशेंट को सुने, ठीक है? पेशेंट को एक्टिवली खुद बोलने का मौका दें कि खुद आप एक्सप्लेन करें, एक्नॉलेज करें, जो आप सुन रहे हैं, जो पेशेंट आपको बता रहे हैं उसको एक्नॉलेज करें. आइदर अपने फेशियल एक्सप्रेशन से नोट करें कि येस यू आर लिसनिंग टू द पेशेंट, या अपनी वर्बली कहें येस यू आर राइट, आप ठीक कह रहे हैं, ओके अच्छा ऐसा भी हुआ. ऐसे आप जब बात करेंगे पेशेंट से तो पेशेंट को लगेगा दैट यू आर लिसनिंग टू द पेशेंट, ओके? रिस्पॉन्डिंग टू एनी क्वेश्चन, पेशेंट ने आपसे कोई सवाल किया या पेशेंट की फैमिली ने आपसे कोई सवाल किया, बेटा नेवर इग्नोर इट, रिस्पॉन्ड टू एनी क्वेश्चन,
ठीक है, आइदर पेशेंट इज आस्किंग यू एनी क्वेश्चन रिगार्डिंग द ट्रीटमेंट रिगार्डिंग द प्रोसीजर, आइदर योर पेशेंट्स फैमिली इज आस्किंग यू, यू हैव टू रिस्पॉन्ड. ओके, कंक्लूड द कन्वर्सेशन, अपनी कन्वर्सेशन को कंक्लूड करें. कैसे आप कन्वर्सेशन को कंक्लूड करेंगे? पेशेंट से येस और नो में आंसर मांगे, पेशेंट को सेटिस्फाई करें और कंक्लूड करें कन्वर्सेशन को. और फिर जो आपने सब नोट किया पेशेंट के बारे में, जो आपका मेडिकल रिकॉर्ड था उसको रिकॉर्ड रखें अपने पास, उसकी डॉक्यूमेंटेशन अपने पास रखें, ताकि नेक्स्ट टाइम जब पेशेंट नेक्स्ट विजिट में आपके पास आए तो आपको पता हो कि ये पेशेंट था, इसकी ये प्रॉब्लम्स थी, हमने ये डिस्कशन की थी, तो आपको दोबारा से सब कुछ ना पूछना पड़े. सो डॉक्यूमेंटेशन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. व्हाट इज़ डॉक्यूमेंटेशन? कीपिंग मेडिकल रिकॉर्ड. सो बेटा स्पाइक्स, एस फॉर शार्पन योर लिस्निंग स्किल्स, ठीक है, पी फॉर पे अटेंशन टू पेशेंट परसेप्शंस, आई फॉर इनवाइट द पेशेंट टू डिस्कस डिसीज डिटेल्स, पेशेंट को इनवाइट करें, पेशेंट को मौका दें कि वो अपनी डिटेल्स एक्सप्लेन करें आपको. के से बेटा नो द फैक्ट, आपको पता होना चाहिए, आपको इतनी नॉलेज होनी चाहिए कि जिस डिजीज का पेशेंट आया उसके बारे में आपको कंप्लीट नॉलेज हो, जो मैनेजमेंट या प्रोसीजर उसको दे रहे हैं उसके बारे में आपके पास कंप्लीट नॉलेज हो. एक्सप्लोर इमोशंस, पेशेंट के इमोशंस को एक्सप्लोर करें बेटा, कि आइदर इमोशनली अफेक्टेड तो नहीं है पेशेंट, ठीक है, उसके साथ एम्पथी शो करें, ठीक है, रूड एटीट्यूड और बिहेवियर नहीं हो आपको. स्ट्रेटेजाइज करें बेटा नेक्स्ट स्टेप्स को, कि आपने आगे क्या करना है पेशेंट, ठीक है, तो आपने स्टेप्स को स्ट्रेटेजाइज करें. दिस इज बेटा स्पाइक्स फ्रेमवर्क, ठीक है, थैंक यू सो मच. एनी प्रॉब्लम बेटा? एनी प्रॉब्लम, एनी क्वेश्चन रिगार्डिंग द प्रेजेंटेशन? Any topic that is not? No, ma'am. So, beta, be kind. ठीक है, अपने healthcare system में being a medical student, being a medical professional, being a human being, beta, be kind to everyone. Okay, that has been so kind to us. What you can do, you can be kind to people around you. Okay, ma'am. ओके बेटा, थैंक यू सो मच. आई विल मार्क योर अटेंडेंस, मैं कोशिश करूँगी कि सब बच्चों की मार्क हो जाए अटेंडेंस, और आप जो है वो आप लोगों को प्रॉब्लम नहीं हो, क्योंकि मोस्टली स्टूडेंट्स जो है वो मेड अटेंड कर रहे हैं, ठीक है, उनका मेड्स हो रहे हैं, तो आई विल बी मार्किंग अटेंडेंस फ्रॉम जूम लिस्ट, ठीक है, जो आपकी जूम की लिस्ट होगी पार्टिसिपेंट्स की, उससे मार्क हो जाएगी अटेंडेंस आपकी. दूसरा जो जिनकी प्रॉब्लम्स हैं, जिनके मेड्स हैं, वो मुझे मेल कर दें. यस मैम, आपने मुझे कहा था लास्ट क्लास की अटेंडेंस लगा देंगे, मुझे रिमाइंड कराना है. अरुबा अकरम जी, मैम आपको मेल की थी. ओके, यस सीनियर द स्टूडेंट, कोई और प्रॉब्लम है बेटा तो बताएं. नो मैम. बेटा आपके क्या इशू था पिछली क्लास में, आपने क्यों नहीं अटेंडेंस कॉल की थी क्लास में? अरुबा, ओके, आई विल मार्क योर अटेंडेंस बेटा, बट आप क्लास में मुझे इन्फॉर्म किया था कि ये रीजन है मैम, और मेरी अटेंडेंस मार्क करें, बाद में मेरे साथ नहीं बेटा, आई एम नॉट श्योर कि आपने अटेंड की थी या नहीं की थी. ओके मैम, मैम क्लास एंड हो गई है, लीव कर दे. यस बेटा, यू कैन लीव. ओके बेटा, टेक केयर, अलाफिस, इंशाल्लाह वी विल डिस्कस द नेक्स्ट टॉपिक इन द नेक्स्ट क्लास. और इस टॉपिक में से, इस प्रेजेंटेशन में से आपकी कोई प्रॉब्लम होगी तो हम नेक्स्ट क्लास में दोबारा डिस्कस कर लेंगे. ओके बेटा, टेक केयर, अलाफिस.